LG इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव हमने वायर कनेक्ट नहीं किया है, वायर हाथ में है, फिर भी मशीन पानी ले रहा है। प्रॉब्लम ये है, इनलेट वाल्व ख़राब होने की वजह से पानी डायरेक्ट आ रहा है। मशीन चालू होने के बाद आना चाहिए। जब पीसीपी ऑन करेगा, स्टार्ट बटन दबाएगा, फिर बाद ये आना चाहिए। ये मशीन बंद में भी आ रहा है, इसका मतलब इसका इनलेट वाल्व ख़राब है, इसको चेंज करना पड़ेगा। पूरा पानी भर गया। ये इसका मॉडल नंबर। नल बंद कर देंगे। हमने इसका इनलेट वाल्व चेंज किया है और मशीन में पानी नहीं आ रहा है। अभी हम पावर दबाएंगे। $54 स्टार्ट। डोर लॉक। जब मशीन ऑन होता है तभी पानी लेना चाहिए। तो इसका इनलेट वाल्व का था, हमने चेंज कर दिया इनलेट वाल्व। अभी मशीन जब ऑन होगा तो भी पानी लेगा। थैंक यू।